तो अब अनबॉक्सिंग करते हैं इस यूएसबी केबल की, जो रैपिड चार्जिंग भी सपोर्टेड है। तो इसे रखते हैं बाजू में। इसका बिल देख लीजिए आप। ये केबल जो है मेरे को कितने में पड़ी है। ये देखिए, सिर्फ 199 में मिली। 1.5 मीटर 2.4 एम्पियर रैपिड चार्जिंग सपोर्टेड टैंगल फ्री डिज़ाइन। चलिए ओपन कर लेते हैं इसे। ये मैं पहले से ही ओपन कर चुका हूँ। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस है इस केबल की। ये रही केबल, और इसके साथ ये सर रॉक ऑन का स्टिकर भी आता है। तो इसे हम फेंक देते हैं। ये रहा इसका डिब्बा। ब्लैकबेरी डिवाइसेस एंड्रॉयड और विंडोज़ तीनों में सपोर्टेड है। इसमें भी आपको 1 साल की वारंटी मिलती है। और ये अभी के इम्पोर्टेड है, देख लीजिए, नवंबर 2016, मतलब फ्रेश पीस ही है। 1 ईयर वारंटी, 2.4 एम्पियर फास्ट चार्जिंग। ये बोट ब्रांडिंग है। तो केबल को देख लेते हैं। देखिए केबल कुछ ऐसी आती है। अब इसे ओपन करते हैं। ये देखिए कितनी मोटी केबल है ये। आप क्वालिटी देखिए इसकी। देख रहे हैं कितनी मोटी केबल है ये। तो ये है बोट की यूएसबी केबल, जो आपको मिलती है 199 में विद शिपिंग। कोई शिपिंग चार्ज एक्स्ट्रा नहीं लगते। और ये मंगाई है मैंने अमेज़ोन से। और इसकी लेंथ आप देखिए कितनी लेंथ है इसकी। ये देखिए, ये मैंने 4 बार फोल्ड किया है इसको। बहुत बड़ी लेंथ है इस केबल की। और बिल्ड क्वालिटी तो आप देख ही रहे कितनी हैवी क्वालिटी है इसकी। वही पोर्ट की तरह से भी, यूएसबी पोर्ट की तरह से भी बहुत अच्छे से जॉइंट है। बहुत सी केबल यहीं से ही टूट जाती है। सबसे ज़्यादा जो देखने में आता है वो केबल यहाँ से टूटती है। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये डिज़ाइन है इसका। सब एकदम ग्लू से चिपका रखा है इसमें। देखिए कितनी मोटी केबल है ये आप देख रहे हो कैसे गोल गोल घूमी हुई है। अभी तक सीधी भी नहीं, यूज़ करने पे सीधी हो जाएगी ये। बहुत अच्छी डिज़ाइन है इसकी। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग।